अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ लेटेस्ट फीचर फ़ोन है जी हेलोटेक की तरफ से और बहुत ही खूबसूरत मोबाइल है और बहुत ही ज़बरदस्त चलने में फर्स्ट क्लास है। इसका नाम है प्लस P200। तो प्लस P200 में आपको 2.4 डिस्प्ले मिलता है, फ्लैश लाइट भी मिलती है और इसके अलावा टॉर्च लाइट भी मिलती है, टाइप सी पोर्ट के साथ है और हैंड फ्री जैक भी मिलता है। और ये है इसकी पूरी लुक। और इसका ये उतार के मैं चेक करवा देता हूँ एक्सेसरीज में आपको क्या क्या देखने को मिलता है, वो भी मैं आपको चेक करवा देता हूँ। एक्सेसरीज में आपको मिलता है जी, ये है अडाप्टर चार्जर। इसके अलावा आपको मिलता है ये वाला बैटरी, 3500 mAh की इसकी बैटरी है तकरीबन। और ये रही इसकी बुक, ये बुक वो है जो कोई नहीं पढ़ता जी। तो मेरे ख्याल से इसकी 3500 mAh की बैटरी है, फिर भी मैं चेक करा देता हूँ। 2 सिम में पड़ती है, एक मेमोरी कार्ड की ऑप्शन है जी, ड्यूल सिम है जी। तो सबसे अच्छी बात इसकी ये है। और ये है इसकी बैटरी, और बैटरी कितने एमएच की है वो आप चेक कर लें, ये देख लीजिएगा बैटरी कितने एमएच की आपको देखने को मिल जाती है। और ऑन करके मैं चेक करवा देता हूँ बकाया के फीचर्स में क्या क्या आपको देखने को मिलता है। साउंड क्वालिटी इसकी काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिल जाती है, सुनने को मिल जाती है। और इसके अलावा इसका कीपैड भी नॉर्मल सॉफ्ट है, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है, थोड़ा दबाना पड़ता है उसको। और इसके अलावा इसमें मैसेज जो उनसे होते हैं वो मेरे ख्याल से 1000 के करीब होते हैं और 1000 के करीब नंबर सेव हो जाते हैं। तो ये रहे इसके नंबर्स, थोड़ा सा वेट करें, सिम डाली हुई है इसमें इसलिए थोड़ा सा वेट करवा रहा है। तो ये रहे इसके 1000 नंबर सेव हो जाते हैं इसमें, और इसके अलावा इसमें एसएमएस भी काफ़ी हद तक आ जाते हैं। और क्या क्या होता है इसमें चेक करवा देता हूँ जी। इसमें ऑटो कॉल रिकॉर्डर भी होता है, वाइट लिस्ट ब्लैक लिस्ट, ये चीज़ें भी आपको इसमें देखने को मिल जाती हैं। और काफ़ी हद तक स्मार्ट ये मोबाइल फ़ोन बहुत ही ज़बरदस्त होता है जी। और इसकी प्राइस जो मार्केट में चल रही है वो चल रही है 2500, यानी कि 2500 रुपये में आपको बाज़ार में किसी भी शॉप से मिल जाएगा। और ये है ब्लू कलर में, ब्लू कलर भी इसका काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिल जाता है। इसमें रेड भी आता है, ब्लू भी आता है, मेरे ख्याल से वाइट भी हो तो और भी प्यारा होगा मोबाइल। तो ये तमाम कलर्स इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं। और और क्या क्या होता है इसमें, डिजिट इसमें बड़े आते हैं लेकिन जब ज़्यादा हो जाए तो वो छोटी साइज़ में हो जाता है कन्वर्ट। उसके अलावा जी लाइट वेट है, इतना वेट भी नहीं है इस मोबाइल का। और ये है इसकी टॉर्च लाइट, इसकी फ्लैश लाइट भी आपको देखने को मिलती है, टॉर्च लाइट भी है, कैमरा भी है जी इसमें। ये तमाम चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं सिर्फ और सिर्फ 2500 रुपये में, 2500 रुपये में आपको ये तमाम चीज़ें इसमें देखने को मिल जाती हैं। और आपको मोबाइल कैसा लगा मुझे अपनी कमेंट्स में ज़रूर बताया करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और मुझे अपनी दुआ में याद रखें।